हाय फ्रेंड्स, माय सेल्फ सुधाकर तपेटा। हाउ आर यू? आई होप यू ऑल आर गुड बाय गॉड्स ग्रेस। फ्रेंड्स, टुडे आई वांट टू इन्फॉर्म ए न्यू इन्फॉर्मेशन रिगार्डिंग ईपीसी एक्सचेंज। हियर आई वुड लाइक टू इन्फॉर्म इन्फॉर्मेशन इन टू लैंग्वेजेस। फर्स्ट ऑफ ऑल आई वांट टू इन्फॉर्म इन इंग्लिश। विद द कंटिन्यू ऑफ दिस लैंग्वेज आई एम गोइंग टू गिव इन्फॉर्मेशन टू इन हिंदी। यू जस्ट कम टू मी, आई विल शो टू यू। Some of the persons are asked to me why website is not opening. Okay, so I would like to give answer for those questions. And some of the persons are asking to me why remaining options are not opening in website. Okay, for that also I want to give answers to you people all. And one more question they are asked to me, how can we go for migration? Okay, for that question also, I want to give to you all, friends. You just come to me, I will show to you information. Okay, here I am going to open my Google Chrome. Just go for new tab. Give the website details, www.epcexchange.com/epc/login/ as we are enter into in EPC Exchange, like that only you have to go for login. Okay, and here you can see the changes. In last time they are given here forgot password option, but right now they are not given because of, as they are informed to us, nothing any other option will be shown to you and it is not able to work. So here I would like to inform, this is a first step you keep in remind. Okay, I'm going to log in with my ID and password. You just see the changes. Okay, first of all, this is one option not available. You keep in mind and go for login option with your ID and password. I was given my ID and password. Go. I'm going for login option. Okay, you just close it. Okay, and here you can see no any options are open. Okay, except this process means migration process. I would like to answer the migration process, as migration process already I was given previous video in yesterday night only. You can see those related information migration in my YouTube channel Sudhakar Tapeta, playlist as EPCE in my YouTube channel. And one more point I want to give to you all information, whatever the we are having amounts, everything will be transferred into Shree coins. You can check your before migration process in your accounts and why it is not opening site. Already I was given the site details how we are going to enter into EPC Exchange. You might be know, and like that only you have to enter. I was given two answers to you. And one more thing I want to give to you, why remaining options except migration or not opening. So here they are given in clearly. You just come to me, I will show to you. This is what old message, but I want to give clear information. Okay, migration process completes till 30 April 2008. As they are informed to us, it will be continue up to 30 April. Okay, so up to 30th no any options will be work. Okay, you just come to me in clearly, I will show to you again. Please process your migration from website only. Our website also will allow you to migrate only. Okay, again, our website will allow you to migrate only. Are you clarified? If you are not clarified, you just come to my email, I will show to you. In no other option shall be available at website. I think you are clarified 100%. Okay, and one more thing I want to inform to you all.
and some of the persons are having IDs from December or before months or January, February. Okay, for that they are given here. 100% of migration will be done for 2018 IDs, and 50% IDs for 2017 means work they are completed. Okay, and 25% to all remaining persons. Okay, so as they are informed, the progress it is very good, and compared to in previous, we are having website creation people. So right now it is very good. That is what myasp.net app. So it is very good technical work we are having right now. Everything will be as soon as possible in your hands. I'm not favoring to company persons. I'm giving information whatever I'm getting information from website only. Okay, this is what information right now I want to give to you all, and I would like to give information in Hindi also. You just come to me. हाय दोस्तों, मेरा नाम सुधाकर है, कैसे हो आप सभी दोस्तों। मैंने यहाँ पर न्यू टैब ओपन किया था। हम लोग ऐसा ईपीएस एक्सेल में जैसा लॉगिन करने के लिए वेबसाइट डिटेल डाल, वहाँ यहाँ पर भी ऐसे डालना है www.epcexchange.com/epc/login/enter। यहाँ पर एक ऑप्शन नहीं है, वो मैं आप लोग को इन्फॉर्म करना चाहता हूँ। वो यहाँ पर पहले वाला फॉरगॉट ऑप्शन कुछ आता है, लेकिन यहाँ पर नहीं आ रहा है, क्योंकि वो लोग दिया है इन्फॉर्मेशन जो भी ऑप्शन है वो डिसअपियर होता है, मतलब वर्किंग नहीं होता है, क्योंकि माइग्रेशन प्रोसेस एक ही चालू होते है। वो इन्फॉर्मेशन मैं आपको देना चाहता हूँ। इसका पहले मैं लॉगिन करना चाहता हूँ मेरा आईडी पासवर्ड से। ये क्लोज कर दीजिए, और यहाँ पर ये जो ऑप्शन दिखा दे रहा है एक्सेस योर स्ट्री गोल्ड, इसका पहले मतलब क्या होता है, प्रोसीड टू माइग्रेशन प्रोसेस। माइग्रेशन का जो वीडियो है मेरा यूट्यूब चैनल में होता है, वो वीडियो में लिंक भी मैं सेंड कर सकता हूँ आप लोग के लिए, और मेरे YouTube चैनल पर भी देख सकते हैं सुधाकर थापेटा प्लेलिस्ट, ऐसा EPCE होता है, वहाँ पर देख सकते हैं। मैं प्लेलिस्ट का नाम भी चेंज करता हूँ बाद में, अभी EPCE होता है। और दोस्तों, ये जो ऑप्शन दिखा जा रहा है, कोई भी ऑप्शन नहीं ओपन होता है, क्योंकि ये लोग हम लोग को दिया है इन्फॉर्मेशन ऐसा। और ये जो यहाँ पर आप लोग को दिखा दे रहा है, ये इन्फॉर्मेशन पहले दिया था, लेकिन बहुत सारे लोग को ये समझ में नहीं आया है। मैं फिर भी बोलना चाहता हूँ वो लोग को, और मैंने भी बहुत सारा कॉल्स रिसीव किया है, मैसेजेस भी रिसीव किया है ऐसा इन्फॉर्मेशन के लिए दूसरे लोग से। यहाँ पर ये लोग दिया है माइग्रेशन प्रोसेस कम्प्लीट्स टिल 30th April 2018। यहाँ पर 30th April 2018 तक ये माइग्रेशन प्रोसेस एक ही चलता है, और कोई भी ऑप्शन वर्किंग नहीं होता है। ये जो डेट दिया है उसके बाद ये जो भी दूसरा ऑप्शन है वो खुलता है, काम करता है। और यहाँ पर देख लो, अगर आपको समझ में नहीं आएगा तो आवर वेबसाइट will allow you to migrate only। समझ में आया होगा, ये माइग्रेशन प्रोसेस एक ही काम करता है, और दूसरा कोई भी दूसरा ऑप्शन कोई भी खुलता नहीं है और काम भी नहीं करता है April 30th 2008 तक। ठीक है, और अगर आपको फिर भी समझ में नहीं आएगा तो यहाँ पर एक बात देख सकते हो, नो अदर ऑप्शन शेल बी अवेलेबल एट वेबसाइट। ऑप्शन है लेकिन वो ओपन नहीं होता है, समझ में आया होगा। और 100% इन्वेस्टमेंट्स फॉर पीपल पेड इन जनवरी फरवरी, ये जो माइग्रेशन प्रोसेस है ये
जनवरी फरवरी लॉक का कंप्लीट हो गया और 50% ये 2017 आईडी का और 25% और रिमेनिंग पर्सन्स का ख़त्म हो गया और दूसरा प्रोसेस भी कर रहा है, ये 30th तारीख तक कंप्लीट होता है। और बहुत सारे लोग कॉल कर रहा है पेमेंट कब आएगा, उसको लिए मैं भी मैंने इन्फॉर्मेशन पहले दिया था। एमडी सर का वॉइस है, एमडी सर ने हम लोग को बोल दिया है मंगलवार बुधवार का इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूँ। और मैंने बोल रहा हूँ ये जो अभी वेबसाइट डेवलपमेंट आदमी है ना वो अच्छे से कर रहा है, जल्दी से जल्दी कर रहा है। वो दो दिन से तीन दिन वो मांगा है, लेकिन 5 दिन ले ले फिर भी इतना प्रोग्रेस हम लोग को दिखा दे रहा है, अच्छा डेवलपमेंट प्रोसेस चल रहा है। और मंगलवार बुधवार के लिए वेट करेंगे, उस दिन हम लोग को एक डेट बताएगा। मेरे ख्याल से जल्दी से जल्दी आ जाएगा सब लोग को, टेंशन मत लो। अगर दोस्तों यही इन्फॉर्मेशन आप लोग को मैं बोलना चाहता हूँ, अगर आपको ये वीडियो पसंद आएगा तो लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन में क्लिक कर दीजिए। जो भी इन्फॉर्मेशन आया है मैं आप लोग को तुरंत भेज देता हूँ। बहुत सारे लोग मुझे कॉल किया है, मैंने इसलिए ये वीडियो बना रहा हूँ, इतना क्लियर से मैं बना रहा हूँ। और दोस्तों भूलना मत, सब्सक्राइब कर दीजिए, आपको जो भी इन्फॉर्मेशन आया है मैं आप लोग को तुरंत भेज देता हूँ। और दोस्तों ये जो इन्फॉर्मेशन मैं 3 languages में बोल सकता हूँ, इंग्लिश हिंदी और तेलुगु में भी बोल सकता हूँ, कुछ डाउट होगा तो समझ में आता है मुझे कांटेक्ट करेगा तो। और दोस्तों जो भी वीडियो मैं डाल रहा हूँ वो पहले से एंडिंग तक देखेगा तो आपको कुछ तो कुछ समझ में आ जाएगा, क्या बोल रहा है, कैसे बोल रहा है, किस चीज़ के लिए बोल रहा है, ठीक है। ये मेरा रिक्वेस्ट है, आप रिसीव कर सकते हो। और दोस्तों ये वीडियो देखने के लिए मैं थैंक यू बोलना चाहता हूँ, इतना पेशेंस से आप वीडियो देख रहे हैं, बहुत सारा धन्यवाद आपको। दोस्तों फिर मिलेंगे नया इन्फॉर्मेशन से EPC एक्सचेंज में। थैंक यू सो मच।